तो हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो में बताने वाले हैं कि आप भी जो है सेकेंड हैंड जो है कहीं से मोबाइल ख़रीद रहे हैं और आपको जो पता नहीं है कि कै GB उसमें रैम दिया है, कै GB स्टोरेज दिया है, ये सब आप लोग को चेक करने नहीं आता है। तो आप लोग जो है किस प्रकार से जो चेक कर सकते हैं, तो इस वीडियो आप लोग को बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, आप भी जो है कहीं से सेकेंड हैंड मोबाइल ख़रीद रहे हैं और आपको जो है रैम चेक करने नहीं आता है, तो आप लोग अपने मोबाइल का जो सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। जैसे आप लोग अपने मोबाइल का जो सेटिंग ओपन कीजिएगा, तो यहाँ पर आप लोग को नीचे को स्क्रॉल करना है। जैसे ही नीचे को स्क्रॉल करेंगे तो आपके मोबाइल में एक सेटिंग मिलेगा मोर सेटिंग का, या आपके मोबाइल में जो अबाउट फ़ोन का जो है सेटिंग मिल जाएगा। तो आप लोग को मोर सेटिंग वाला सेटिंग मिलेगा, तो आप लोग को मोर सेटिंग पर क्लिक कर देना है। नहीं तो आपके मोबाइल में अबाउट फ़ोन का जो है सेटिंग मिलेगा, तो उस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं रैम एंड स्टोरेज, तो आप लोग को इस पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है पहले तो यहाँ पर शो हो जाएगा रैम, तो देख सकते हैं RAM रैम 2 GB। तो आप लोग जो भी मोबाइल होगा यहाँ पर जितना भी रैम होगा यहाँ पर शो होगा RAM रैम, और यहाँ पर अगर 4 GB होगा तो 4 GB शो होगा, या कुछ भी जितना होगा मोबाइल का रैम होगा यहाँ पर शो हो जाएगा। अगर आप लोग जो स्टोरेज देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं स्टोरेज टोटल स्पेस यहाँ पर 32 GB। तो आप लोग जो इस प्रकार से जो है यहाँ पर अपने मोबाइल का जो है रैम जो है चेक कर सकते हैं, यहाँ पर स्टोरेज जो है चेक कर सकते हैं। किसी भी फ़ोन का सेकेंड हैंड जो है फ़ोन खरीद रहे हैं उसमें जो अबाउट फ़ोन का सेटिंग दिया रहता है, तो आप लोग उस पर जो क्लिक करके आप लोग जो है रैम चेक कर सकते हैं, स्टोरेज चेक कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका से। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए कल के वीडियो में मिलते हैं।